You'll ask me the question? Yeah. Shall I help you? Hi. Hi. Oh my God, Anu, how are you? Careful, I'm your fault. How are you then? I'm very good. How are you? I'm good. Amazing. 1 second only. Just no, I'm just going. So I'll just... Nice to I'll see you. Nice to see you. Bye. Bye. Well, आज ये film festival तो amazing है ही मामी जिस तरह से वे organize करते हैं it's been growing so it's fantastic लेकिन आज का जो event है women in film with Netflix I think it is an amazing afternoon क्योंकि इतनी सारी creative और strong women telling stories creative women is an amazing place to be in जो energy है वो amazing है और क्योंकि टाइम भी बहुत चेंज हो रहा है एंड आई थिंक इट इज़ टाइम वेयर वीमेन कैन टेल मोर एंड मोर स्टोरीज एंड देर जब मैं काम कर रही थी तब इतनी औरतें आई थिंक एक एक्ट्रेस को छोड़ के शायद एक हेयरड्रेसर इज़ द ओनली वुमन अराउंड सो नाउ व्हेन यू सी सो मेनी वीमेन वर्किंग इन द फिल्म्स आई थिंक इट इज़ अमेजिंग देर इज़ अ वीमेन पर्सपेक्टिव दैट कम्स इन टू इट विच इज़ सो एक्साइटिंग टू हियर एंड टू सी एंड टू वॉच एंड दिस different type of content that's coming out so I love the fact that Netflix put all these women together with the film festival it was a amazing place to be ji well I think celebrating cinema is the biggest thing इस फेस्टिवल की वजह से आपको अलग अलग फिल्में देखने को मिलती हैं ये ज़रूरी नहीं है कि आप हर बार ट्रैवल कर सको फिल्म फेस्टिवल के लिए सो आई थिंक इस तरह के फिल्म फेस्टिवल्स एक जो व्यूअर्स हैं और जो सिनेमा लवर्स हैं उनको एक यू नो एक प्लेटफॉर्म देता है जहाँ पे वो वर्ल्ड सिनेमा देख सके एंड आई थिंक यू इंक्रीज द व्यूअरशिप बिकॉज ऑफ दैट तो इट्स नॉट पॉसिबल कि हर आदमी कांस जाए या यू नो अलग अलग इसमें जाए सो हैविंग दैट और कंसिडरिंग कि हमारी फिल्म इंडस्ट्री इतनी बड़ी है एंड हमारा एक फिल्म फेस्टिवल होना बहुत ज़रूरी था दैट्स व्हाई दिस इज़ द बेस्ट थिंग दैट कुड हैव हैपेंड टू आवर इंडस्ट्री जी मुझे लगता है इज़ द बेस्ट थिंग दैट कैन हैपन क्योंकि ये कंटेंट का ज़माना है अलग अलग कंटेंट को एक प्लेटफॉर्म मिल रहा है देखने को दिखाने को एंड इन दैट सेंस हमें एज क्रिएटिव पीपल भी एक अलग अलग कहानियाँ बताने का मौका मिल रहा है सो आई थिंक इज़ द बेस्ट थिंग दैट कुड हैव हैपेंड जी बाय गोइंग आउट ऑफ टाउन आई वॉन्ट टू गो आउट ऑफ टाउन ताकि मुझे प्योर क्लीन एयर में जाना चाहती हूँ थैंक यू I wish you all a very happy Diwali and a very prosperous new year. Thank you. Thank you. Please. No, you No. What are you asking me? About the film festival, Mami. So Mami is one of my most favorite film festival and I always love to be here and because my definitely this is a great platform for independent films you know and they are making independent films mainstream is wonderful and that's it thank you okay women are doing great and we are doing great actually and also as artistic director of this festival is a woman and Smriti she is doing well and Anupama Chopra they are all doing well I think Kiran Rao and so what to say it's like women I think this is the best time for women and because we don't need to be dependent and the market is global and after this like digital cameras and all it is much more easier for us to make movies and if you really we are passionate to make movies we can make movies and this is the best time that is what I want to say thank you right khas baat kya lagti hai ki khas baat yahi hai ki itne sare aap filmein yahan pe dekhne ke liye aapko mauka milta hai jo aapko hardly aapko आप
आगे जाके देख पाते हो, तो वही बात है. मिलता नहीं है डाइवर्सिटी, यू नो. यस. और मतलब अगर मामी होता नहीं तो आई डोंट थिंक आई वुड हैव हैड अ करियर, बिकॉज माय फिल्म्स हैव बीन सो वेलकम्ड इन मामी, एंड इट्स थैंक्स टू मामी रियली दैट, यू नो. एंड फॉर मी आल्सो, यस, माय थ्री ऑफ माय फिल्म्स यहाँ पे स्क्रीनिंग हुआ है, एंड वी आल्सो वन बैक टू बैक बेस्ट फिल्म लास्ट एंड लास्ट ईयर्स. सो And it's because of mommy's acceptance that I think it has, our films have become more accepted by a much larger audience. So, I mean, yeah, I owe a lot. Yes, me too, me too. I owe a lot. I think like this is the best. Yeah, really? Yes, yes. Thank you. आई मीन आई थिंक डेफिनेटली बहुत एक्साइटमेंट है. आई थिंक मामी बम्बई के कल्चरल सीन का अब बहुत ही एक ख़ास हिस्सा बन चुका है, एंड ऑलवेज आई थिंक हैज़ अ ग्रेट शोकेस ऑफ फिल्म्स, एंड वेरी एक्साइटिंग फॉर ऑल द ऑडियंसेस टू वॉच सच अ वाइड सिलेक्शन ऑफ अमेजिंग स्टफ. तो मुझे लगता है सबसे खास बात है कि इंटरनेशनल सिनेमा का इतना फैंटास्टिक सिलेक्शन भारत के जो भी सिनी दर्शक हैं उनको देखने को मिलता है, और सबके लिए एक्सेसिबल है. ये बहुत अच्छी चीज़ है. इतने अलग अलग लोकेशंस में होता है, वो बहुत अच्छी चीज़ है. सो आई थिंक इट्स रियली इट्स नाइस टू हैव अ कल्चर जहाँ पे आप अलग अलग देशों की चीज़ें देख सकते हैं और उस पर डिस्कशन हो सकती है. आई मीन आई थिंक इट्स ग्रेट. आई थिंक दैट वुमेन हैव ऑलवेज कॉन्ट्रीब्यूटेड टू सिनेमा, स्पेशली इन इंडिया, इन ऑल काइंड ऑफ रोल्स, एंड आई थिंक इट्स ग्रेट दैट वी आर सेलिब्रेटिंग दैट. थैंक यू. मैं घर जाने वाली हूँ अपने मम्मी पापा के पास, बिकॉज आई थिंक ये हर त्यौहार बेस्ट सेलिब्रेट होता है अपने परिवार के साथ. थैंक यू. फिल्म फेस्टिवल एक्चुअली कोई भी सिटी के लिए बहुत ही महत्व रखता है, एंड इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. एंड मुंबई इज़ अ सिटी ऑफ ड्रीम्स, एंड दिस इज़ वेयर आर बिगेस्ट मेन स्ट्रीम फिल्म्स आर मेड. ऑफकोर्स मुझे तो ये खुशी होती है जान के कि राइट नाउ इन इंडिया इट्स स्प्रेडिंग आउट, यू नो, देयर सम इनक्रेडिबल रीजनल सिनेमा दैट्स बीइंग मेड. और मामी का ओपनिंग फिल्म भी एक मलयालम फिल्म है. वेल, आई एम वेरी हैप्पी बिकॉज आई एम अटेंडिंग दिस फेस्टिवल नॉट जस्ट एज अ परफॉर्मर एंड आर्टिस्ट एंड अ म्यूजिशियन, जो मैं हर साल करती हूँ. इस बार मैं अपने सबसे बेस्ट फ्रेंड के साथ अपने फिल्म को लेके, क्योंकि इन्होंने डायरेक्ट किया है, दीप्ति गुप्ता, द फिल्म इज़ कॉल्ड शट अप सोना. शी डिसाइडेड टू डॉक्यूमेंट माई जर्नी एज एन आर्टिस्ट, माई म्यूजिक, माई प्रोटेस्ट, माई टॉकिंग एज मच एज आई डू, एंड पिकिंग अप फाइट्स एवरी डे. आई एक्चुअली वी आर ऑल वेरी हैप्पी हियर. तो दीप्ति मे बी आप बताइए, और इनकी हिंदी मुझसे बहुत ज़्यादा बेटर है, तो ये शायद हमको बताएंगे. तो शट अप सोना इनकी कहानी है. इनका जो प्रोटेस्ट है अपने संगीत को लेके और उनकी आवाज़ को लेके, इनको जो भी चीज़, जो भी कुछ हो रहा होता है, जो गलत लगता है, वो हमेशा एक अपनी आवाज़ उठाती हैं, क्योंकि हमको लगता है कि औरतों का बोलना बहुत ज़रूरी है, अपने आप को एक्सप्रेस करना बहुत ज़रूरी है. तो फिल्म इसी के बारे में है, और इनके ज़रिए वो हिंदुस्तान में जितनी भी औरतें एक बराबरी की मांग कर रही हैं उसकी कहानी है. आज स्पेशली वुमेन के लिए भी रखा गया है, सो क्या कुछ बताना चाहेंगे, कितना स्पेशल फील कर रही हैं? नहीं, मुझे लगता है कि आज तो मैंने प्राइड फ्लैग को भी पहना है अपने बस में, बिकॉज आई बिलीव इंडिया बहुत इम्पॉर्टेंट प्लेस में है अभी. लास्ट ईयर द सेक्शन 377 वॉज अबॉलिश्ड फाइनली. आई थिंक वी आर टॉकिंग अबाउट वेरी वेरी इंपॉर्टेंट इशूज़
آف آل کائنڈس, اور یہ سب جب گندگی جو کچھ بھی ہے اوپر اٹھ کے آتی ہے تبھی صفائی ہوتی ہے. سو یہ صفائی کا ٹائم چل رہا ہے میرے خیال سے, اور ہمارا فلم ویسے کافی مزیدار بھی ہے, بہت میوزک ہے اس میں. اینڈ ایز آئی سیڈ ارلیئر, انڈیا یا سب کانٹیننٹ میں سے آئی تھنک اٹس دا فرسٹ آف اٹس کائنڈ, اٹس اے جانر ڈیفائننگ ڈیفائنگ فلم. ڈیفائننگ بولوں تو کچھ زیادہ امماڈیسٹ لگے گا, بٹ آئی ایم این آرٹسٹ سو آئی ایم ویری وین. آئی ووڈ لائک ٹو تھنک اٹس فرسٹ آف اٹس کائنڈ, اور میرے جیسے بہت میں ایسے آرٹسٹ ہیں جو ان کو بہت مانتی ہوں. ان دا ویسٹ دیر از اے بیونسے ہو ہیز گون اینڈ میڈ ہر اون فلم جسٹ فیو منتھس اگو. ہم لوگ بھی 3 سال پہلے ہم نے یہ جرنی شروع کیا. تو آئی تھنک پیرللی لاٹ آف اس ویمن اراؤنڈ دا ورلڈ ہم لوگوں نے ڈیسائڈ کیا کہ وی ہیو ٹو ٹیک چارج آف آر اون نیریٹوز. ہم کو ویٹ کر کے نہیں رہنا ہے کہ کوئی ہمیں چانس دے گا, بریک دے گا ہمیں بیوٹیفل فیس کا, ایک یو نو وی گیٹ اے چانس ٹو پٹ آ فیس آؤٹ دیر. آئی تھنک لاٹس مور ویمن ہیو ٹو ٹیک اسٹرانگر پوزیشنز ان دا یو نو ایز رائٹرز, ایز ڈائریکٹرز, ایز پروڈیوسرز, ایز سنیماٹوگرافرز. آئی تھنک وی ہیو اے لاٹ مور ٹیلنٹ دین جسٹ بینگ اے پریٹی گلیمرس فیس. میں تو آرٹسٹ ہوں, میوزیکل میوزیشین ہوں, تو مجھے موقع ملتا ہے اسٹیج پہ جا کے اپنی بات کرنے کا اور اپنی بات رکھنے کا. اور شٹ اپ سونا میں بہت سارا میوزک ہے, سو آئی ہوپ دا ہول کنٹری گیٹس ٹو سی اٹ. Just a second. Just a second.
Yes. Shruti ma'am, here. Just a second. आज मेरे ख्याल से मामी का सबसे सिग्निफिकेंट इवेंट है. साइनिंग करेंगे Thank you.